डीजल का साउंड है। ये डीजल की गाड़ी जा रही है और इसका साउंड देखिए कैसा है। जैसे रॉयल इनफील्ड बुलेट गाड़ी का कई लोग साइलेंसर चेंज करवा देते हैं और एक अजीब आवाज़ निकलती है, इसी प्रकार डीजल लोकोमोटिव की आवाज़ भी एक अजीब तरह की निकलती है जब वो रेसिंग पर होता है। यहाँ इलेक्ट्रिफिकेशन तो है लेकिन कुछ गाड़ियाँ भी डीजल से चलती है। उदयपुर राजस्थान की बात कर रहे हैं हम।